अनवर, जावेद भाई ने तेरे को यहाँ पे काम करने के लिए मना कर दिया। बात हुआ मेरे से। और सुन, इधर उधर भटकने का नहीं, तेरे चक्कर में मेरी भी नौकरी जाएगी, समझा? बोला था ना उस लड़की के चक्कर में नहीं पड़ने का। अब भुगत। अभी जा तू घर, निकल। आइला, इधर काम करने को आता है कि लड़की तारने को? माँ कसम छोड़ूंगा नहीं। ए जा, चल।